खुद का मरम्मत तो इतने दिन से कर ही रहे थे, इसका भी करना पड़ गया। एकेडमी पहुंचकर तुरंत आ जाते हैं बैटिंग करने। पहला ही बॉल खेले होते हैं तभी लगता है हो गया बैट का काम आज तो। नेट को पकड़कर इधर लेते आए हैं। इसी के साथ कुछ स्पिनर्स और मीडियम पेसर भी लेते आए हैं। फिर इसके बाद हाई कैच पकड़ने का प्रैक्टिस करने आ जाते हैं। इसमें कैच जितना ज्यादा दूर हो उतना मजा बढ़ते जाता है। इसी में कुछ तो फील्डर्स के लिए भी कैच आ रहा होता है तो उसमें भी पार्टिसिपेट कर लेते हैं। इस वाले को पकड़ने के लिए पूरा उड़ना ही पड़ जाता है। उड़ेंगे किसी दिन पर उसमें अभी थोड़ा टाइम है। तभी कीपिंग ग्लव्स को देखते हैं तो उसका अलग ही मुंह खुल रहा था, तो इसके खुले हुए मुंह को टेप से बंद कर देते हैं।